मोदी का जंगी जुनून और भारतीय मईशत की सुस्त रवि, जंगी महाज और सफारती सतह पर नाकामी के बाद भारत के लिए मौशी मैदान से भी बुरी खबरें आने लगी हैं। भारतीय अखबार दी हिंदू की रिपोर्ट के मुताबिक वर्ल्ड बैंक ने माली साल 2025-26 के लिए भारत की इक्तिसादी तरक्की की रफ्तार कम करके 6.3% कर दी है। रमा साल जनवरी में ये शरह 6.7% मुतवक्किल थी। ये कमी बरामदात और सरमायाकारी की सुस्त रफ्तार के पेश नजर की गई है।